दोस्तों, क्या आपकी खांसी भी ठीक होने का नाम नहीं ले रही है? तो घबराइए नहीं, क्योंकि ऐसी ऐसी खांसियाँ जो कहीं से ठीक नहीं होती है, हमारी होम्योपैथी उसे जड़ से ख़त्म करने में हेल्प करती है। तो उसी के रिलेटेड मैं आपको एक कफ सिरप बता रही हूँ, जो किसी भी तरीके की खांसी में बहुत ही असरदार है। चाहे आपकी खांसी सूखी हो या फिर आपकी खांसी के साथ बलगम आ रहा हो, तो आप इस कफ सिरप का यूज़ करके देखिए। लेना आपको कैसे है इसको लेना कैसे है आपको, इसको 5 ml खाना खाने के आधे घंटे बाद आप लीजिए। अगर कफ बहुत ज़्यादा है तो आप इसका यूज़ 3 बार कर सकते हैं, और अगर थोड़ा कम है तो आप उसको 2 बार भी यूज़ कर सकते हैं।